Hi everyone, how are you? So today we are going to start with class 8 science, chapter number 1, crop production management, manures, adding manures and fertilizer, which is third number of agriculture practice. Third number, adding manures and fertilizers. So I have made this in a tabular easy form. So first thing, manures are organic, fertilizers are non-organic. Manures are eco-friendly, fertilizers are not eco-friendly. These all are compromised in this. So organic and natural are manures. Fertilizers, not organic, man-made and costly. Not organic, man-made and costly. Provides a lot of humus. Who? Manures. And fertilizers does not provide any humus. Less rich in nutrients. Oh, I forgot to take the mouse. Less rich in nutrients, richer in nutrients. This is the first minus point for manures and first plus point for fertilizers. Slowly absorbed by plants and fastly absorbed by plants. Slowly absorbed by plants, minus point. Slow, fastly absorbed by plant, first point. If you want to take the screenshot, I would drop this at the last and I would type this in the description also, so no worry. But if you want to take them at last, I will tell you that now you can take the screenshot. I will give you 2 minutes to take it, then I will bring nothing on my screen but just only this. Eco-friendly, but it is made with the help of chemicals, so non-eco-friendly. कहाँ बनाया जाता है ये? Labs में. It is made in labs. So does not cause any pollution, cause water and soil pollution. अब हम fertilizers के बारे में, इसके बाद में थोड़ी सी extreme discussion करेंगे. So no worry, अभी उसमें ऐसे इसकी तरह ही बहुत सारे point आ रखे हैं fertilizers के लिए. अब एग्जांपल आते हैं मैन्योर्स के. कंपोस्ट, ग्रीन मैन्योर एंड सन है. ये किस चीज़ के एग्जांपल्स हैं? ये मैन्योर्स के एग्जांपल हैं. फर्टिलाइजर्स के एग्जांपल क्या होते हैं? यूरिया, पोटाश, सोडियम, एनपीके मिक्सचर एंड नाइट्रेट. ठीक है, ये सारे इनके एग्जांपल्स होते हैं. अब आज आप क्या करोगे, आप मेरे को कमेंट करोगे इस वीडियो के एंड में, जब आप ये, अगर आप ये वीडियो देखते हो, कि NPK, ये वाला NPK है ना, इसकी जब इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? आप डालोगे ऐसे N, फिर आप लिख बनाओगे ब्रैकेट, फिर आप N, इसका जो फुल फॉर्म N के लिए क्या रिप्रेजेंट, N किसको रिप्रेजेंट करता है वो, फिर ब्रैकेट क्लोज, फिर P, फिर ब्रैकेट, फिर वो वर्ड, फिर ये ऐसे, फिर ब्रैकेट क्लोज, K ब्रैकेट ओपन, वर्ड ब्रैकेट क्लोज, NPK लाइक दिस. And this is our today's homework. And now is the time to take the screenshot. So I am counting till 10. You should take the screenshot. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and the last count 10. So you must have taken the screenshot. So now let us talk more about fertilizers. So let me open that slide. So as you can see on the screen that these are some points written, not some, only three. These are three. So it changes the problems, excessive use of fertilizers. Because जब हम करते हैं, मतलब जब हम fertilizers को excessively use करते हैं, तो क्या-क्या problems हम face करते हैं? तो सबसे पहली प्रॉब्लम है, चेंजेस इन केमिकल नेचर ऑफ द सॉइल, यानी या फिर द पीएच वैल्यू ऑफ द सॉइल. या तो सॉइल की पीएच वैल्यू 7 होती है या कुछ से ज़्यादा कम होती है, एसिडिक, बेसिक एंड न्यूट्रल. तो या तो सॉइल अगर एसिडिक है तो उसको बेसिक, द सॉइल इज एसिडिक देन इट मेक्स इट इन टू बेसिक, एंड इफ द सॉइल इज बेसिक देन इट मेक्स इट एसिडिक, and if the soil is neutral then it makes it acidic ya fir basic. So it does these type of things. So it is the first problem. It's again so it is the pH value. फिर इट किल्स द माइक्रो ऑर्गेनिज्म, अर्थवर्म्स लिविंग द सॉइल. तो सॉइल के अंदर अर्थवर्म्स भी आते हैं, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स भी आते हैं. माइक्रो ऑर्गेनिजम्स कैसे मैं बोल रहा हूँ, जो लेग्यूमिनस प्लांट्स होते हैं, फिर पल्सेस के प्लांट्स होते हैं, उनमें क्या होते हैं रूट्स में? बैक्टीरिया ही तो होते हैं. राइजोसोम्स, नॉट राइजोसोम्स,
राइजोबियम, बैक्टीरिया इज नोन एज राइजोबियम. राइजोसोम्स आर लाइजो, इट इज लाइजोसोम्स. लाइजोसोम्स आर द सुसाइडल बैग्स व्हिच विल कम इन योर चैप्टर नंबर 8. सो इट किल्स द माइक्रोऑर्गेनिज्म्स एंड अर्थवर्म्स लिविंग द सॉइल. अर्थवर्म्स आर आल्सो नोन एज फार्मर्स फ्रेंड. वी हैव डिस्कस्ड इट इन द चैप्टर स्टार्टिंग में कर लिया था हमने ये. फिर इट कॉजेज सॉइल वाटर, सॉइल एंड वाटर पोल्यूशन. मिट्टी खराब होती है और वाटर खराब होता है. मिट्टी कैसे खराब होती है पहले पॉइंट से पता चल गया. अब वाटर कैसे खराब होता है, पानी कैसे खराब हो रहा है, पॉल्यूट कैसे हो रहा है. अब मैं आपको बताता हूँ पूरा एक अच्छे से. जैसे दिस इज अ पॉन्ड, इमेजिन दिस इज अ पॉन्ड. इसमें से देर इज अ रूट लाइक, और यहाँ पे है आपकी फील्ड. और फील्ड से जो एक्स्ट्रा वाटर होता है वो पॉन्ड में चला जाता है. मतलब यू यूज दिस फॉर, मतलब ये ऐसी लाइन सी बन बन रखी है वहाँ पे ट्रांसपोर्टिंग के लिए. जैसे इसका पानी ऐसे में से चला जाता है, ऐसे थोड़ी सी अजीब सी बन जाती है ना कभी गड्ढे सी लाइन. तो क्या हुआ, आपने यहाँ पे स्प्रे किया फर्टिलाइजर. क्या किया आपने, स्प्रे. स्प्रे ही था ये क्या होता है, लिक्विड होता है. इसको पानी में ऐसे कुछ मिलाते हैं. आप नेट पे सर्च कर सकते हैं, मैं आपको इसका लिंक भी डाल दूंगा. हाउ स्प्रे, हाउ फर्टिलाइजर्स आर यूज, डिस्क्रिप्शन में आप वहाँ से जाके चेकआउट कर सकते हैं कि फर्टिलाइजर कैसे यूज़ किया जाता है. तो इसमें से क्या हुआ, हमने डाला जो एक्स्ट्रा, फिर हमने डाला तो जो था ना एक्स्ट्रा फर्टिलाइजर जितना. मान लो अब आप मान लो जो आप प्लांट और आप जो खा रहे हो फर्टिलाइजर है, आप जो फूड खा रहे हो फर्टिलाइजर है. तो आपको इफ़ यू वॉन्ट टू ईट ओनली 2 स्पून ऑफ फर्टिलाइजर एंड बाय मिस्टेक समवन पुट्स थर्ड स्पून ऑल्सो इन योर प्लेट या फिर इन द सॉइल, सो वॉट विल बी हैपन टू दैट वन एक्स्ट्रा स्पून, इट विल गेट वेस्टेड ऑब्वियसली. वो वेस्ट होगा और वो वेस्ट होकर कहाँ जाएगा, डस्टबिन में. अगर आप ह्यूमन हैं तो डस्टबिन में जाएगा. तो प्लांट क्या करते हैं, उसको लेते नहीं है, बस वही पड़ा रहता है. फिर क्या हुआ, इमेजिन फिर वॉट वी हैव टू डू, वी हैव टू जस्ट इमीडिएटली पुट वाटर. पानी डालना पड़ता है शायद, यू कैन जस्ट गूगल इट दैट डू वी हैव टू पुट वाटर. मेरे हिसाब से डालना पड़ता है या फिर नहीं डालना पड़ता, या फिर रेन कम्स या फिर बारिश आ गई, या फिर आपने अगले दिन, या अगले दिन आपने वाटरिंग की, इरिगेशन किया, तो वो 1 स्पून तो वहीं रहा. मतलब जो आपने एक्स्ट्रा डाला था वो वहीं रहा. तो वो जो एक्स्ट्रा डाला था वो क्या होगा, पानी. एक्स्ट्रा पानी भी एक्स्ट्रा डाल सकते हैं, फिक्स थोड़ी कि पानी आपको पेड़ों को इतना ही चाहिए, आपको पता है नहीं. तो वो क्या होगा, जो फर्टिलाइजर है वो स्प्रे तो है, वो उसमें मिल जाएगा पानी के अंदर, पानी में मिल जाएगा. तो पानी में मिल जाएगा तो पानी क्या कर सकते हैं, पानी विल, सॉरी पानी नहीं, वाटर विल फ्लोट. वाटर विल फ्लोट, सो व्हेन इट विल फ्लोट इट विल गो ऑन दिस ट्रैक, एंड देन व्हेन विल इट विल गो इन दिस ट्रैक इट विल जस्ट गो इन द पॉन्ड. एंड इन दिस पॉन्ड इमेजिन देयर आर फिशेज ऑल्सो. देर आर फिशेज, सो वेन इट इज वॉट, इट इज केमिकल्स फर्टिलाइजर्स. तो केमिकल्स हैं, तो जब ये केमिकल्स हैं तो केमिकल्स वाटर को, वाटर की भी पीएच वैल्यू है कोई. वाटर की पीएच वैल्यू क्या है पता है, वाटर की पीएच वैल्यू 7 से थोड़ी सी ज़्यादा है, ना 7 ना 8, इनके बीच की है. 7.5 से भी कम है वाटर की पीएच वैल्यू. तो वाटर की पीएच वैल्यू भी चेंज हो जाएगी, तो इससे क्या होगा, वाटर भी पॉल्यूट हो जाएगा. वाटर पॉल्यूट होगा, वाटर पॉल्यूट होगा जिसमें फिशेज हैं इनकी भी लाइफ गई. सो ऐसे फर्टिलाइजर्स का एक्सेसिव यूज़ हर इन्वायरमेंट के लिए खराब, मतलब हर इन्वायरमेंट के लिए डिजास्ट्रस है. मतलब यूज़ नहीं करने चाहिए फर्टिलाइजर्स. फिर भी अगर आप यूज़ करो तो लेस अमाउंट में यूज़ करो, उतना ही डालो जितना प्लांट को यूज़ हो, मतलब उससे भी कम ही डालो, उससे भी कम ही डालो. और अगर आप ऑर्गेनिक फार्मिंग कर रहे हो तो बेस्ट पता है क्या है, बेस्ट है मैन्योर. वी शुड ऑल यूज मैन्योर नॉट फर्टिलाइजर्स. वी शुड से नो टू फर्टिलाइजर्स. सो दिस वॉज माई टूडेज वीडियो. सो बाय दिस वीडियो वी कम्प्लीट दिस पार्ट ऑल्सो. द पार्ट वॉज एडिंग मैन्योर्स एंड फर्टिलाइजर्स. यू शुड रीड दिस पार्ट इन फ्रॉम द बुक ऑल्सो बिकॉज इट इज़ इंटरेस्टिंग पार्ट. इट इज़ इंटरेस्टिंग पार्ट, यू शुड रीड इट फ्रॉम द बुक एंड देन द एंड सी दिस इज द टेबल गिवेन हेयर.
So you can learn this table also, the table which I have given to you also. And these are the advantages of manure. The organic manure is considered better than fertilizers. The line which I have told you to you in the last. It enhances the water holding capacity. First plus point. It also enhances the water holding capacity. It makes the soil porous. Porous. Why? Why soil should be porous? Because it will give you, because it will provide the plant root more O2. Due to which exchange of gases become easily. It increases number of friendly microbes. Means microorganisms, earthworms, farmers friend. It improves the texture of the soil. It also improves the texture of the soil. Means it improves that. कि अगर सॉइल थोड़ी सी खराब सी भी है फुल भी उसको सही कर देता है मैन्योर. सो इन नेक्स्ट वीडियो वी विल स्टार्ट विद इरीगेशन. देन आफ्टर इरीगेशन सोर्सेज एंड देन मोस्टली आर चैप्टर वी हैव कंप्लीटेड हाफ ऑफ अ चैप्टर. देन इट विल बी जस्ट स्मॉल पार्ट. सो टिल देन थैंक यू एंड थैंक यू वेरी मच.